नमस्कार दोस्तों, जानी कैसे में आपका स्वागत है। हम रोजाना स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। अपनाइए घरेलू उपाय। अगर गले में खराश है तो इसके लिए आप 1/4 चम्मच नमक का गर्म पानी मिलाकर पानी से 3-4 बार गरारे करें। ऐसा करने से आपको आराम मिलेगा। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल जैसे गुण होते हैं और गले की खराश में इसे पानी पीने से लाभ होता है। इसी के साथ गले की सूजन भी कम होती है। वही सोने से पहले हल्दी वाला दूध पी ले से कई फायदे मिलते हैं। हर्बल टी में कई औषधियों के गुण होते हैं। इसी के साथ इस 3 दिनों में 3 बार पीने से गले की खराश काफ़ी आराम मिलता है। वैसे आप चाहे तो इसे घर पर बना सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको यह जानकारी पसंद आती है तो कृपया इस जानकारी को अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें, ताकि वह भी इस जानकारी का लाभ उठा सके। यदि आप इस जानकारी को फेसबुक और व्हाट्सएप पर भी शेयर करते हैं तो लोग इस जानकारी से अवगत हो सकते हैं। यदि आप किसी समस्या के बारे में या कोई जानकारी हम तक शेयर करना चाहते हैं तो अपनी कीमती राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।